दोस्तों मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त ठीक होंगे। पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे क्योंकि रोज़ की नई वीडियो आपको भाइयों को इंशाल्लाह मिलती रहेगी। ये राजनपुरी बकरे हैं क्रॉस में, जिसमें कोई छोटे बच्चे चाहिए रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगे। खूबसूरत है माशाल्लाह सारे, ये माशाल्लाह खड़े हुए सारे, जिस पे को चाहिए रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगे। पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो आपको भाइयों को मिलती रहेगी और नायाब हीरे इंशाल्लाह मैं भाइयों को दिखाता रहूँगा, एक से बढ़कर एक, छोटे बड़े हर साइज़ में इंशाल्लाह। ये राजनपुरी क्रॉस छोटे हैं लेकिन छोटे सर्दियों में बेचते तो नहीं है, आगे हर किसी का अपना नसीब है, लेकिन चीज़ें होंगी माशाल्लाह। और बड़े कद में बकरे खड़े इंशाल्लाह वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। और एक यहाँ पे माशाल्लाह बकरा खड़ा हुआ है, देखें लंबाई वेल हाइट डबल है टीम माशाल्लाह, बिल्कुल ओके खूबसूरत है माशाल्लाह। ये देखें हाइट वेल बिल्कुल ओके खूबसूरत बकरा है, जिसमें को ये भी चाहिए रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाए। खूबसूरत है माशाल्लाह, ये देखें। और यहाँ पे भी छोटे कुछ बच्चे खड़े हुए हैं, ये देखिए ये आगे बड़े कानों वाले, ये देखिए खूबसूरत है माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक है। और यहाँ पे कुछ खड़े हुए हैं ब्लैक में राजनपुरी क्रॉस हैं, जिसमें को ये भी चाहिए रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगे। खूबसूरत है माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक, ये देखिए माशाल्लाह काफ़ी अच्छी चीज़ें होंगी माशाल्लाह। ये देखें छोटे बच्चे हैं सारे, ये देखिए खूबसूरती लाजवाब बकरे हैं माशाल्लाह, लंबाई वेल बिल्कुल ओके होंगे।